तो दोस्तों आजकल खांसी सबको बहुत ज़्यादा हो रही है, तो मैं खांसी की आपको दवा बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको एक ड्रम लेना है, अगर ड्रम ना हो तो बाल्टी से भी काम चल जाएगा। तो आपको क्या करना है, 1 किलो सांड का गोबर लेना है ताज़ा ताज़ा, और 1 लीटर छिपकली का खून लेना है, 1 कप मेंढक का मूत लेना है गर्मा गर्म, और 1 लीटर नाली वाले सूअर का दूध लेना है। ये सारा सामान ड्रम में डालने के बाद आपके पास में एक मूसल पड़ा होगा, अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद मरीज को, जिस भी मरीज को खांसी हो रही है, उसको कुट्टी द्वारा पिला दें, उसको पूरा आराम मिलेगा।